फ्रेंड्स, मैं निवेदिता आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल मैजिकल शब्दांक में। आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। आज इस वीडियो में मैं आपसे कुछ स्विच वर्ड्स और एंजल नंबर्स शेयर करूँगी जिससे आपको कोल्ड, कफ और फीवर से इंस्टेंट राहत मिलेगी। जो भी मैं स्विच वर्ड्स बताऊँगी उन्हें मिनिमम 45 टाइम्स थ्राइस अ डे चैंट करना है जब तक आपकी खांसी, सर्दी या बुखार ठीक नहीं हो जाती। और एंजल नंबर्स को आप चैंट कर सकते हैं या अपने नॉन डोमिनेंट हैंड पे ब्लू इंक पेन से लिख भी सकते हैं या दोनों को कंबाइन करके ईसी भी बना सकते हैं। तो आइए बात करते हैं फीवर की। फीवर यानी बुखार को ठीक करने के लिए बेस्ट स्विच वर्ड फ्रेज है एडजस्ट आइस ब्लू विथ आइस क्यूब। एडजस्ट आइस ब्लू विथ आइस क्यूब। बुखार को कम करने के लिए एंजल नंबर्स हैं। पहला 38 स्पेस 89 स्पेस 332। दूसरा है 17 स्पेस 84 स्पेस 292। और अगर बुखार बच्चों को हुई है तो उसे कम करने के लिए एंजल नंबर है 20 स्पेस 02 स्पेस 351। और एक एंजल नंबर है जिसे आप कोरोना वायरस के फीवर में अप्लाई कर सकते हैं या जनरल फीवर में भी यूज़ कर सकते हैं। वो एंजल नंबर है 518 517 519 814। 518 517 519 814। अब जानते हैं कोल्ड, कफ एंड फ्लू के लिए स्विच वर्ड्स। फर्स्ट वन इज लिकोराइस रूट ओपन क्रिस्टल क्लियर क्वाइट चेंज एडजस्ट हो। लिकोराइस रूट ओपन क्रिस्टल क्लियर क्वाइट चेंज एडजस्ट हो। सेकेंड वन इज एड इम्यूनिटी विथ होली बेसिल जिंजर हनी डेंस लेमन ड्रॉप बी। एड इम्यूनिटी विथ होली बेसिल जिंजर हनी डेंस लेमन ड्रॉप बी। थर्ड वन इज सनबीम गार्ड alone ice blue choose ambrosia। sunbeam guard alone ice blue choose ambrosia। fourth one is walnut crab apple ruby pearl। walnut crab apple ruby pearl। इस स्विच वर्ड फ्रेज को आप सभी प्रकार के इन्फेक्शंस को रिमूव करने के लिए चैंट करें। और इसी स्विच वर्ड फ्रेज में येलो सफायर को तब जोड़ें जब आपको थ्रोट में पेन या इरिटेशन हो रही हो। तो आपका स्विच वर्ड फ्रेज बनेगा वॉलनट क्रैब एप्पल रूबी पर्ल येलो सफायर। चेस्ट कंजेशन के साथ अगर ब्लॉक्ड नोज है तो उसके लिए स्विच वर्ड फ्रेज है क्रिस्टल क्लियर ओपन बी हो। क्रिस्टल क्लियर ओपन बी हो। अगर आप कंटिन्यूअस छींक रहे हैं तो उससे निजात पाने के लिए चैंट करें ये स्विच वर्ड फ्रेज डक कैंसिल स्नीज गो। डक कैंसिल स्नीज गो। अगर आपको खांसी है, आपके गले और छाती में घरघराहट हो रही है, चेस्ट कंजेस्टेड है, उसके लिए स्विच वर्ड फ्रेज है ओपन एडजस्ट शांति सर्कुलेट बी। ओपन एडजस्ट शांति सर्कुलेट बी। आइए अब और भी कुछ एंजल नंबर्स जान लेते हैं। कोल्ड, कफ एंड फ्लू के लिए आप इस एंजल नंबर को अप्लाई कर सकते हैं। नंबर है 611 611। रनी नोज यानी नाक से पानी बहते रहने को रोकने के लिए एंजल नंबर है 518 9912। 518 9912। कोल्ड, रनी नोज और स्नीजिंग को खत्म करने के लिए इस एंजल नंबर को चैंट करें 812 स्पेस 212 स्पेस 66 स्पेस 39। जिस भी एंजल नंबर में स्पेस है वहाँ आपको चैंटिंग के वक्त स्पेस नहीं बोलना है, आपको वहाँ पर थोड़ा ठहर के बोलना है, जैसे 812 212 6639। इस तरह से आपको चैंट करना है। नेक्स्ट एंजल नंबर इज फॉर ड्राई कफ।
38822 38822 सोर थ्रोट या एक्यूट टॉन्सिलाइटिस के लिए एंजल नंबर है 1999999 1999999। अगर आप लगातार खांस रहे हैं और वो रुक नहीं रही है तो खांसी को रोकने के लिए इस एंजल नंबर की मदद लें। पहला 92 स्पेस 364 स्पेस 768 स्पेस 365। दूसरा 2 स्पेस 314 स्पेस 514। कॉमन कोल्ड को ठीक करने के लिए एंजल नंबर है 2998545 2998545। फ्लू को ठीक करने के लिए एंजल नंबर है 4814212 4814212। अपने इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए इस एंजल नंबर को यूज करें। पहला 72249 72249 और दूसरा 111 स्पेस 111 स्पेस 111। आई रिपीट 111 स्पेस 111 स्पेस 111। और अगर आप फास्ट एंड इंस्टेंट रिकवरी चाहते हैं तो एंजल नंबर नोट कीजिए 19751 19751। एक पावरफुल मंत्रा भी शेयर करती हूँ आप सभी के साथ, जिसको आप बॉडी के किसी भी टाइप के इन्फेक्शन को रिमूव करने के लिए चैंट कर सकते हैं। मंत्र है ओम होम वम जूम सह। ओम होम वम जूम सह। अब बात करते हैं एनर्जी सर्कल की। पहला एनर्जी सर्कल आपको स्नीजिंग, रनी नोज, इचिंग, वाटरी आइज, एलर्जीज और कॉमन कोल्ड से क्योर करेगा। और दूसरा इसी जो है वो आपको स्टफी नोज या ब्लॉक्ड नोज और सफोकेशन को दूर करने में मदद करेगा। दैट्स ऑल फॉर टुडे। थैंक यू फ्रेंड्स फॉर सपोर्टिंग मी। Hit the subscribe button for more such informative videos on this channel. Stay happy and blessed. Take care and tata.